पॉल्यूशन इतना ज्यादा हो गया है कि लिटरली हवा पूरा टॉक्सिक फील होता है। गला खराब, खराश, कफ, बार बार डॉक्टर के चक्कर। रिलेटेबल राइट? ऐसे ही फोन स्क्रॉल करते हुए मुझे मिला एथनिक का लंग केयर डुओ। ऑनेस्टली ये मेरे डेली लंग केयर रूटीन का सेवियर बन गया है। लंग डिटॉक्स टी रोज की रेस्पिरेटरी केयर के लिए परफेक्ट है। लंग इन्फ्लेमेशन को सूद करता है, चेस्ट कंजेशन क्लियर करता है, पर्सिस्टेंट कफ एंड म्यूकस बिल्डअप से रिलीफ देता है। ये बना है पावरफुल हर्ब से, जैसे मुलेठी, तुलसी, वासा एंड पीपल। रेस्पी रिवाइव एवलेहा, इन्फ्लेम्ड थ्रोट, क्रोनिक कफ, माइल्ड एस्थमा या ब्रोंकाइटिस, ये म्यूकस और इन्फ्लेमेशन क्लियर करने में हेल्प करता है। इवन इनहेलर्स और एंटीबायोटिक्स के साथ भी सेफ है। 5 to 7 डेज में विजिबल रिलीफ दिखता है एंड देयर इज अ 25% ऑफ ऑन लिमिटेड टाइम पीरियड। अवेलेबल ऑन Amazon, Blinkit and Tata 1mg।